अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल क्यारिश कादरी पिजन। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो बेबी पिजन ऑफ मतलब मर चुका है दोस्तों, वो चिकन फॉक्स की वजह से ये मर चुका है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं इसको फोड़ी फुंसी की वजह से मर रहे हैं ये पट्टे। और आप लोगों को अगर इसका कारगर नुस्खा चाहिए है दोस्तों तो आप लोग जाकर इस वीडियो के अंदर लिंक पड़ी हुई है जो बड़ी वीडियो है, और आप लोग देख सकते हैं मार्केट से दवाई लेकर आए, माशाल्लाह से आपके सारे के सारे बेबी पिजन ठीक हो जाएंगे दोस्तों। ओके दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।